खर्राटे आते हैं, ये सिर्फ डिस्टरबेंस नहीं, वार्निंग साइन हो सकता है। नॉर्मल कब होता है? थकान के बाद, सर्दी जुकाम में या पीठ के बल सोने पर कभी कभी खर्राटे आना नॉर्मल हो सकता है। डेंजर कब है? अगर रोज खर्राटे आते हो, सोते वक्त सांस रुक जाती हो, सुबह उठकर हेडेक या थकान हो, दिन भर नींद आती हो, तो ये स्लीप एपनिया का साइन हो सकता है। डॉक्टर एडवाइस स्लीप एपनिया से बीपी, हार्ट अटैक और स्ट्रोक का रिस्क बढ़ता है। टाइम पर डायग्नोसिस बहुत जरूरी है। खर्राटों को इग्नोर न करें, पल्मोनोलॉजिस्ट से सलाह लें।